ये 900 रुपए का फैन जो रिमोट से चलता है, कैसे लेना सही रहेगा? इसे चार्ज करने के लिए टाइप सी केबल मिल जाती है। दो बड़े बड़े फैन लगे हैं, यहाँ पर 3 मिस्ट मेकर लगे हैं जिससे धुआं निकलता है, लेकिन ये चालू क्यों नहीं हो रहा है? यहाँ का बैटरी तो टूटा हुआ पड़ा है, नकली ऐप से मंगाओगे तो ऐसा ही निकलेगा। अभी ये बहुत कम प्राइस का है, तो यहाँ पे क्लिक करके चेक कर लो। इसका कंडीशन तो बहुत ही खराब लग रहा है, बैटरी भी निकला हुआ डला है, इसमें से 4 वायर निकले हुए हैं। क्या पता ये क्या हो सकता है? 900 रुपए का है तो चालू करने के बाद ही पता चलेगा कि कैसा काम करता है। बैटरी के वायर लगा दिए और इसे अच्छे तरीके से चिपका देते हैं। ये चालू तो हो गया, अब मैं इसकी फिटिंग कर लेता हूँ। तो आप सब भी जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। रिमोट की इस वाली बटन दबाने से फैन चालू हो जाता है और इस वाली बटन से एक ही फैन चलता है और फैन की स्पीड को कम ज्यादा भी कर सकते हैं। और दूसरा फैन चालू करने के लिए इस वाली बटन को दबाना पड़ता है। इस वाली बटन से तो फैन पूरा ही घूमने लगता है।